साथियों नमस्कार। आप सभी का आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर उपचार और प्रशिक्षण केंद्र में स्वागत है। आज हम आपको एक्यूप्रेशर के माध्यम से खांसी के साथ काला रक्त आना या छाती में भारीपन होना या हमारी जीभ में बैंगनी कलर दिखाई देना या जीभ के नीचे जो हमारी सिराएं होती हैं उसके नीचे सिराओं का उभर आना। तो आज हम इस पर चर्चा करने जा रहे हैं। कुछ लोगों को देखिए टीशियम के बारे में जानकारी होती है और कुछ लोगों को नहीं होगी। जिन लोगों को नहीं है तो उनके लिए तो बड़ा इजी है कि मैं उनको ओनली मेथी सीड से ही ट्रीटमेंट बताऊंगा, और जिन लोगों को टीशियम की जानकारी है मैं उसके बारे में भी उनको क्लैरिफाई करूंगा कि हमने क्या क्या करना है। ठीक है, तो दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं। मैंने कुछ पॉइंट्स लगाए हुए हैं और ये जितनी भी समस्याएं मैंने बताई हैं ये सारी समस्याएं हमारे लंग्स की में जब रक्त की रुकावट होती है तब ये समस्या आती है, अदरवाइज नहीं आती है। और इन सब का सोर्स है हमारा स्टमक, क्योंकि सोर्स पॉइंट जो है अगर हमारा स्टमक ठीक होता तो ये हमारे लंग्स तक नहीं पहुंचता। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं ट्रीटमेंट के बारे में। तो आपको देखिए सिंपल सा एक सर्जिकल टेप चाहिए होगा। ये किसी भी मेडिकल स्टोर्स में अवेलेबल होता है। और इसके साथ साथ हमको मेथी सीड्स चाहिए होते हैं, जो मेथी सीड्स आपके सभी के घरों में अवेलेबल होते हैं। तो दोस्तों अब हम आपको शुरू करते हैं। तो देखिए मैंने अपने हाथ में कुछ पॉइंट प्रेस किए हुए हैं, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। मैं पॉइंट भी बताते जा रहा हूँ। जिन लोगों को टीशियम के बारे में जानकारी है वो टीशियम के अकॉर्डिंग ले लें, और जिनको नहीं है वो सिर्फ इन पॉइंट्स को देख लें और ऑनलाइन बैठ कर के अपना चार्ट भी सर्च कर लें। मैं पॉइंट भी अभी आपको ये बताने जा रहा हूँ कौन कौन से पॉइंट है। फर्स्ट पॉइंट है मेरा P6, दूसरा है LU7, ये वात जॉइंट से थोड़ा नीचे है। और उसके बाद LU5, ठीक है। और फिर हम आगे चर्चा करते हैं। तो एक तो हमारा ये CB12 हो गया और ये CB9 हो गया और ये CB17 हो गया। और अब मैं थोड़ा सा बैक साइड में दिखा रहा हूँ। ST40 एक पॉइंट ये हो गया और UB20 और 22, और एक पॉइंट मैंने अंगूठे के पास लगाया है UB30। तो दोस्तों ये हमारे पास कुल 10 पॉइंट हैं और इन 10 पॉइंट के माध्यम से हम अपना ट्रीटमेंट करेंगे। जिन लोगों को डाउट हो एक बार फिर से देख लीजिएगा सारे पॉइंट क्लियर हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। और ये पीछे हाथ में देख लीजिएगा, हो सकता है कोई लोकेशन डिस्टर्ब हो रही हो, आपको देखने में समझ में ना आ रही हो, क्योंकि मैं डायरेक्ट अपने हाथ पे दिखा रहा हूँ, तो इसलिए आप परेशान नहीं होएगा। इसके लिए ऑनलाइन आप टीशियम में चार्ट देखिएगा। तो हमने देखिए आपको जो ट्रीटमेंट के लिए बताया था टेप और मेथी, तो हमने इसमें मेथी ले ली है और मेथी का एक दाना हमने इसमें छिपका दिया है। और इसी को आगे हम प्रॉपर इस पॉइंट पे जो हमने पॉइंट सेलेक्ट किया है वो हमने पेस्ट कर दिया है। और इसी तरह हम दूसरे पॉइंट में ही पेस्ट करेंगे। जितने भी हमारे पॉइंट हैं इसी तरीके से हम सभी पॉइंट्स में एक एक मेथी का दाना लगाते जाएंगे, जितने पॉइंट हैं हमारे पास। तो ये हो गया हमारा खांसी के साथ काला रक्त आना, यानी इसको प्लोरिशी भी कह सकते हैं। लंग्स की प्लोरिशी कहते हैं कि उसमें पानी भरने की जैसे या रुकावट आ जाती है, या किसी को ताज़ा ब्लड भी आता है, किसी को काला ब्लड भी आ जाता है खांसी के साथ। तो ये छोटी छोटी समस्याएं हैं जो हम सभी अपने घर में बैठ के हल कर सकते हैं। कुछ चीज़ों का विशेष ध्यान रखिएगा, मौसम चेंज हो रहा है, और जैसे कि शाम के वक्त दही नहीं खाना है, ऐसी चीज़ें नहीं खानी है। ज़्यादा चिकनाई युक्त चीज़ें रात को ना खाइए, दिन में खाइए, सेहत अच्छा रहेगा। तो और भी मेरे पास अभी कुछ और बताने जाना है वाला हूँ इसी पर।
आप अपनी जीभ को देखिएगा, अगर आपकी जीभ बैगनी हो रही है तब भी आप समझ जाइए कि मुझे काला रक्त आ सकता है या नहीं भी आ सकता है। और दूसरा ये कि सीने में भारीपन, तो सीने का भारीपन तो देखिए खांसी भी हो सकता है और कफ भी हो सकता है, इन सब के कारण से हो सकता है। कफ को रिड्यूस करने वाले कुछ चीज़ें ऐसी खाइए कि जो बॉडी से कफ को रिड्यूस करें, और इस तरीके से आप अपना ट्रीटमेंट घर बैठ कर करिए। तो और टीसीएम वालों के लिए एक स्पेशल है कि जो लोग इन पॉइंट्स को अप्लाई करेंगे तो इसमें 2 पॉइंट ऐसे हैं, UV20 और CV12, इनको टोन करना है और सभी पॉइंट्स को सीडेड करना है। अभी मैं सारे पॉइंट्स नोट कर दूँगा, तो उस हिसाब से आप कर लीजिएगा। थैंक यू दोस्तों।